नाम ललित सोलंकी है और ये मैंने जीप कंपास परचेज़ करी थी अक्टूबर 2020 में। इसमें ये है लिमिटेड 4x4 एडिशन है, ये लिमिटेड प्लस ऑटोमेटिक। आज सुबह इसमें एक प्रॉब्लम हो गई है। इसमें जैसे ही मैंने रेड लाइट पे इलेक्ट्रॉनिक पार्किंग ब्रेक ऑन किया तो इसका जो रियर साइड में इस टायर में है, इसका जो ब्रेक है वो अटक गया है। इसमें शायद क्लियर दिखेगा नहीं, बट इसमें जैसे ही इसको हम चला रहे हैं तो आवाज़ आ रही है। मैं एक बार आपको चला के भी दिखाता हूँ। जैसा कि देखा आपने कितना इसमें तेज़ साउंड आ रहा है। अभी इसका मैंने कंप्लेंट डाला था 10 o'clock, 45 मिनट्स हो चुके हैं और उसके बाद अभी भी उनको 1 घंटा लगेगा आने में, जो मेरी लास्ट बात हुई है। इस प्रॉब्लम के अलावा इस गाड़ी में अंदर कैबिन की लाइट है वो अपने आप ऑन हो जाती है, तो वो लेकिन वो उसको ऑफ़ करने के लिए हमें फिर 3-4 बार गाड़ी को स्टार्ट स्टॉप करना पड़ता है, ऑन ऑफ़ करना पड़ता है। उसके बाद वो लाइट कैबिन की बंद होती है। इसके अलावा इसका ऑटो ऑन ऑफ भी वर्क नहीं कर रहा है। मैंने 1 मंथ पहले भी गाड़ी सर्विस सेंटर पे भेजी थी, बट उन्होंने बोला कि इसकी बैटरी चार्ज नहीं है। उन्होंने बैटरी भी चार्ज की, लेकिन उसके बाद भी इसका ऑटो ऑन ऑफ वर्क नहीं कर रहा है। मैं गाड़ी लेके गया, मेरे को ये बताया गया वर्कशॉप में कि ये प्रॉब्लम आपकी ठीक हो गई है, लेकिन जब मैंने चलाया तो ये ठीक नहीं हुआ। जब मैंने दोबारा कंप्लेंट डाला तो उन्होंने बोला कि इस कंप्लेंट की रिगार्डिंग आपको फिर आपको एक बार गाड़ी लेके आनी पड़ेगी। अभी देखते हैं, मैं वर्कशॉप में लेके जाता हूँ, इसको टॉप करके लेके जाना है। अभी देखते हैं कि वो क्या प्रॉब्लम बताते हैं इसमें। तो भाइयों, अभी ये टो करने के लिए आई है गाड़ी। अभी ये टो करके लेके जाएगा वर्कशॉप में। ये भाई लोगों, अब इसकी चेकिंग चल रही है कि ये प्रॉब्लम किस लिए आई। ये पीछे का रियर व्हील क्यों जाम हो गया था, इलेक्ट्रॉनिक पार्किंग ब्रेक की वजह से। अभी ये लोग चेक कर रहे हैं, देखते हैं क्या निकलता है। फ्रेंड्स, फाइनली मैं अपनी गाड़ी लेके आ चुका हूँ घर पे। और जब मैं वहाँ पे टेक्नीशियंस के पास लेके गया वर्कशॉप में, तो वर्कशॉप के टेक्नीशियंस ने मेरे को ये बताया, जो डिस्क प्लेट और एंकर प्लेट होती है उसके बीच में एग्रीगेट फंस गया था। ये एग्रीगेट जब गाड़ी मूविंग होती है तो गाड़ी से के टायर से हिट करके कई बार एग्रीगेट जंप करता है। तो जंप करने से जब गाड़ी मूव कर रही होती है तो वो अगर स्टक भी होता है तो निकल जाता है। लेकिन अगर जैसे ही आपने ब्रेक लगाया और उसी टाइम एग्रीगेट आपके टायर के नीचे आया और उसने जंप किया, तो वो एंकर प्लेट और डिस्क प्लेट के बीच में स्टक हो जाता है। तो मेरे केस में सेम यही कंडीशन हुआ था, जिसकी वजह से वो इतना ज़्यादा साउंड आ रहा था। तो फाइनली इसका सॉल्यूशन तो निकल गया, लेकिन जो ऑटो स्टार्ट स्टॉप जो प्रॉब्लम थी, जो मेरे लास्ट विजिट में भी प्रॉब्लम थी, वो अभी भी परसिस्ट कर रही है। उसका भी कोई सॉल्यूशन नहीं मिला। उसके लिए बेसिकली वो ये कह रहे हैं कि आपको गाड़ी को 3-4 डेज़ के लिए हमारे यहाँ पे छोड़ना पड़ेगा। वो 2 डेज़ तक वो बैटरी चार्ज करेंगे। बैटरी चार्ज करने के बाद वो सेंसर का कुछ मेज़र करते हैं। कुछ उन्होंने 68 के अराउंड उन्होंने बताया, कुछ रीडिंग्स होती है, उस रीडिंग को मेज़र करते हैं। अगर वो रीडिंग 68 से अबव है तो ऑटो स्टार्ट स्टॉप में बैटरी की वजह से प्रॉब्लम नहीं है, तो प्रॉब्लम और कहीं से है। अगर वो 68 से नीचे अगर वो रीडिंग होती है तो बेसिकली फिर बैटरी को चेंज करना पड़ता है, और वो चेंज भी फ्री ऑफ कॉस्ट करके देंगे अगर वो 68 से नीचे है वो प्रॉब्लम तो। लेकिन 68 से अबव है और उसके बाद अगर ऑटो स्टार्ट स्टॉप वर्क नहीं करता है
तो उसके लिए उन्हें अपनी हायर अथॉरिटी से बात करनी पड़ेगी। हायर अथॉरिटी से बात करके तभी वो हमें कोई सॉल्यूशन प्रोवाइड कर पाएंगे। तो अभी के लिए फ़िलहाल के लिए मेरा एक प्रॉब्लम शॉर्ट आउट हो गया है। दूसरी प्रॉब्लम जो कैबिन लाइट्स की थी, तो कैबिन लाइट्स एक बार ऑन करने के बाद फिर 3-4 बार गाड़ी को बंद करना पड़ता था उसको बंद करने के लिए। वो अभी फ़िलहाल के लिए अभी वहाँ पे शो नहीं कर रहा था। तो उन्होंने बोला अगर ये दोबारा से परसिस्ट करती है ये प्रॉब्लम, तो आप हमारे पास उसी टाइम गाड़ी लेके आइए, हम इसको देखेंगे और रेक्टिफाई करेंगे। तो फ़िलहाल के लिए ऑटो स्टार्ट स्टॉप का प्रॉब्लम सॉर्ट आउट नहीं हो पाया है। नेक्स्ट विजिट में वो देखते हैं होता है या नहीं होता है। उसके लिए मैं एक अलग से ब्लॉग डालूँगा अगर वो प्रॉब्लम सॉर्ट आउट होती है। अगर मैं आपको एक एडवाइस और देना चाहता हूँ, अगर आपके साथ ऐसी कोई प्रॉब्लम होती है तो आप गाड़ी को मूव ना करें, क्योंकि गाड़ी को मूव करने से आपकी डिस्क प्लेट ख़राब हो सकती है और उसमें आपका जो एक्सपेंस है वो काफ़ी बढ़ जाएगा आपको उसको रिप्लेस कराने का। तो सबसे बेस्ट यही है आप गाड़ी को अपनी वहीं पे साइड में कहीं लगा दें। साइड में लगाने के बाद आप गाड़ी को टो करने के लिए आप कॉल कीजिए और उसको टो कराने के बाद आप उसे सीधा वर्कशॉप में लेके जाइए और वर्कशॉप में ही उसको उसको एग्रीगेट को निकलवाइए अगर एग्रीगेट की प्रॉब्लम है। अदरवाइज़ आपकी डिस्क प्लेट ख़राब हो सकती है। थैंक यू।